नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। हमारे YouTube चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत है। देखिए, हमारे पास एक मिक्सर आज आया है रिपेयरिंग में। पेंजा ऑडियो LX12 करके लिखा हुआ है और इसमें क्या क्या परेशानी है आप सभी को मैं दिखा देता हूं। फिर इसको रिपेयर करेंगे, क्या फॉल्ट मिलता है आप सब भी देखिए। और ऐसा फॉल्ट आप लोगों के पास आए तो आप लोग भी बनाइए। तो आइए इस वीडियो को हम चालू करते हैं और देखते हैं। अब इसमें एक एक चैनल हम लोग चेक कर लेते हैं, कौन बंद है कौन चालू है, फिर इसका देखेंगे। चलिए, इसमें हमने एक नंबर में लगाया, हेलो, ये तो चालू है। इसमें लगा रहा हूँ, हेलो हेलो, ये भी चालू है। हेलो टेस्ट, हेलो हेलो। देखिए, ये 5 नंबर बंद है, आवाज़ नहीं आ रहा है। हेलो 6 नंबर, हेलो 6 नंबर भी बंद है, 2 चैनल बंद निकला। 7 नंबर में हेलो चालू, हेलो 8 नंबर भी चालू, 9 नंबर हेलो चालू है, लेकिन इसमें सरसराहट की आवाज़ आ रहा है। देखिए, स्लाइडर बढ़ाया हूँ तो अभी बंद कर रहा हूँ, सरसराहट की आवाज़ बंद। ध्यान दीजिएगा आप लोग, आ रहा है। ये नहीं आना चाहिए, इसमें ये फॉल्ट है। 9 नंबर में, 10 नंबर हेलो पूरा बंद है। 11 नंबर हेलो चालू है। 12 नंबर, इसमें भी सरसराहट की आवाज़ है। देखिए, यानी 2 चैनल में सरसराहट की आवाज़ है। और 10 नंबर, 5 नंबर, 6 नंबर, 5 नंबर बंद है। अब आइए एक एक हम चेक करते हैं। चलिए 5 नंबर से बनाना चालू करते हैं। आइए, अभी मैं मिक्सर को बंद किया, अभी इसको मैं निकाल दे रहा हूँ। अब वोल्टेज चेक करूँगा इसका। लगाना ही पड़ेगा, नहीं तो टेस्ट नहीं कर पाएंगे। चलिए, इसको हमने लगा दिया। पाँच और छः ये दोनों है। 1 2 3 4 5। पहले 5 नंबर देखते हैं। ये आइए, अब इसको हम फिर ऑन करूं। ऑन किया। अब 1 2 3 4 5 ऐसे आवाज़ देखना है। यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, इधर नहीं आ रहा, इधर रोक रहा है। तीसरा इसी को चेक करना है पहले। आइए चेक करते हैं। एक 2 3 4 5। 13 वोल्ट प्लस मीटर आप लोगों को शायद नहीं दिखता होगा। अभी देखिएगा, ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया। बाकी पिन का देखूं तो ये ऑडियो आउट होगा। यहाँ भी 1 वोल्ट का लमसम आ रहा है, ये नहीं आना चाहिए। यहाँ कुछ 12 वोल्ट आ रहा है, नहीं आना चाहिए। इस आईसी को पहले हम बदलेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे।
आराम से इस आईसी को निकाल लेना है शांति से, प्रिंट वगैरह न टूटे। इस प्रकार ले लेना है बाहर। फोर डबल आई 58 दूसरा लेता हूँ मैं। फोर डबल 58 इसको डालते हैं। चलिए लगा के हो गया। अब गड़ाई इस आईसी का वोल्टेज हम चेक कर लें, फिर हम देखें, क्योंकि हो गया है तो इसका भी चांस रहता है। नहीं, अभी सही हो गया। अब इसको एक बार बजा के देखते हैं। कितना नंबर था? 5 नंबर। चालू हो गया, यानी वही आईसी का फॉल्ट था। अब 6 नंबर का हम देखें तो 6 नंबर तो बंद है, उसको भी चेक करके बदली करते हैं। हेलो, बंद है। अब आइए इसको चेक कर लें एक बार। एक 2 3 4 5 ये हो गया तो 6 ये हो जाएगा। ये ऐसी है, इसको भी देखें। ये आउट पिन पर ही सप्लाई बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो
क्लियर है कि ये खराब है। डैमेज है, भी इसको भी निकालते हैं। अब सेम नंबर वो भी रहेगा 4558। दूसरा लेते हैं, एक नया, इसको भी डालते हैं। ये शोल्डर मारते समय आपस में पिन शॉर्ट हो जाता है, इसको छुड़ा लेना है, नहीं तो बजेगा नहीं। चलिए ये भी हो गया। अब हम वोल्टेज चेक करें फिर बजाएं। भी हट गया, बजना चाहिए। हेलो, ये भी चालू हो गया, ये तो अपना चालू ही था। हेलो हेलो टेस्ट। इसकी बात करो 8 नंबर की, हेलो चालू है। लेकिन इसमें सरसराहट आ रहा है, इसको पहले निकालना है सरसराहट को। चलिए आइए इसको चेक कर लेते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8। ये भी आईसी फेल है, इसके लिए सरसरा रहा है। इस आईसी को बाहर करते हैं, फिर देखते हैं सरसराहट हट रहा है।
एक साथ में ये सब क्यों खराब हो गया है सारा। जजमेंट पक्का हो, इरादा मजबूत हो तो फॉल्ट मिलना तय रहता है। अब हमने आप सभी को क्या बताया, इधर से आवाज़ आ रहा है तो आवाज़ जाके कहाँ रोक रहा है ये देखना है। यहाँ रोक रहा था, यहाँ तो वोल्टेज चेक किया, खराब मिलने लगा। अब एक बार हम चालू करें, देखिए सरसराहट खत्म हो गया, यानी ऐसी ये भी फेल है। इसको भी दूसरा डालें। ये आईसी जूना आईसी है, अच्छा है कि नहीं, क्योंकि मेरे पास 2 ही था, अभी ढूंढना पड़ेगा। जो मिला वो लगा रहा हूँ, देखता हूँ काम कर गया तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर निकालना ही पड़ जाएगा। आइए चालू करते हैं। सरसराहट तो खत्म हो गया, यानी काम कर दिया हो गया ऐसे। हेलो हेलो, नहीं फेल है, वो निकाला हुआ था, लगता है ऐसी काम नहीं कर रहा है। हेलो, एक बार सप्लाई मिलाऊं। ऐसी में तकलीफ है, इसको निकालते हैं, दूसरा डालते हैं। अभी देखिए हमारे पास 4558 नहीं है, 5532 है, लगाने जा रहा हूँ, लेकिन ये भी JRC नहीं है, चाइना वाला है। देखते हैं एक बार काम करता है कि नहीं। इससे तो डर लगता है लगाने में, लेकिन एक ऐसे लगा कर देखते हैं,
चालू हो गया तो करेंगे, नहीं तो मंगा के डालेंगे, फिर रख देंगे इसको। अभी 2 ही शायद था मेरे पास, देख लेते हैं इसको लगा के एक बार। हेलो यानी काम कर गया, सही हो गया। 45532 भी काम करता है इसकी जगह पे, हेलो काम किया। अब देखिए सरसराहट भी निकल गया। आइए अब इसको भी निकालते हैं। इसमें फॉल्ट तो बहुत है, सब आईसी की लाइन से खराब है। इसको भी निकालते हैं। 4558 है नहीं, तो उसके जगह पर भी मैं लगाना चालू किया हूँ 5532। चलिए इसको भी देख लेते हैं, फाइनली कर लेते हैं जो भी है। चेक करें फिर।
ससराहट तो खत्म हो गया। आवाज चेक कर लिया जाए। हेलो हेलो हेलो, आवाज नहीं आया। हेलो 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 हेलो, ये 10 नंबर भी नहीं बज रहा है। ये तो सरसरा रहा था, अभी लगाने के बाद बजा नहीं। इसमें क्या दिया है, USB भी दिया है, ये भी दिया है, ऐसा कुछ नहीं है बटन। हेलो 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 हेलो, तो धुआं निकल रहा है क्यों? अब देखिए, इसका ऐसे डालने के बाद धुआं आना चालू हुआ, क्योंकि यहाँ एक बार स्विच को प्रेस करने से USB में जाता है, एक बार प्रेस करने में माइक में आएगा। जैसे स्विच को हमने प्रेस किया, धुआं निकलना चालू हो गया। अभी इसको खोलते हैं और देखते हैं कि क्या जला, कैसा क्या है, फिर आगे बढ़ेंगे। इस प्रकार सब हम निकाल लेते हैं, फिर इसको पलटी मारते हैं। अब ये दोनों रजिस्टर इधर जल रहा है, देखिए दोनों रजिस्टर दिख रहा है। क्यों जला, इसका कारण देखें तो कुछ तो शॉर्ट होता होगा। इधर से सप्लाई किधर से आ रहा है, ये अब मिला करके देखना पड़ेगा। ये ऐसे शॉर्ट रहेगा तभी भी जलेगा, ड्रॉप करेगा यहाँ। इस IC को ओपन करते हैं पहले। इधर ये है, चलिए ये शॉर्ट करेगा तो इसको आ सकता है लफड़ा।
47 ओम का रजिस्टर है, जल गया है। अभी जला क्योंकि वो ऐसे लगता है शॉर्ट था, इसके लिए इसको निकालते हैं, दूसरा डालते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। एक बार पहले चेक कर लें सप्लाई किधर किधर जा रहा है, क्यों ऐसा हुआ पता लगा लें, फिर पार्ट डालें। ये सप्लाई पिन है 15 वोल्ट प्लस, 15 वोल्ट माइनस। ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, ये इधर जा रहा है, तो इधर कहीं शॉर्ट किया तभी ये जलना चालू हुआ। अब उसका कायदे से पता लगा ही लेना है अपने को। इधर भी जा रहा है। और इधर भी आ रहा है 2 चैनल के लिए। पहले इसको भी मैं आउट कर लूँ, ये भी तो बज नहीं रहा था। 12-11 नंबर तो बज रहा था, शायद 10 नंबर नहीं बज रहा था। आइए पहले डालते हैं, फिर क्लियर होगा।
ये 2 रजिस्टर है, पोटेशियम उनका लगाते हैं। अभी तो जलना बंद हुआ। अब इस आईसी को लगाते हैं। ये आईसी क्या था, 4560। तो अभी 4560 लेते हैं इधर से। ये इसको डालते हैं। देखिए कितना मगजमारी हो रहा है। ऐसा ही होता है मिक्सर बनाने में, टाइम बढ़ता जाता है। फाल्ट कुछ और बना रहे थे, उड़ गया कुछ और, फिर उसको भी निकालना पड़ता है। चलिए अभी जलना तो बंद हो गया। अब 2 स्क्रू तो इसमें फंसाया जाए और चेक करके देखा जाए। ये हमारा काम है। अब आइए 2-4 स्क्रू इसका लगा लें। बैठा तो दिया मैं, फिर इसको चेक करते हैं। यही मगजमारी रहता है मिक्सर में। देखिए क्या था, कैसा कैसा हो गया।
अब इसको चेक कर लेते हैं फिर। चलिए इतना ही पहले फिट करते हैं। चेक करने के पहले एक आईसी जो इधर निकाले हैं वो भी डाल लें 11 नंबर का, ताकि वो भी क्लियर हो जाए इसी चक्कर में। ये आईसी भी मेरे को मिल गया एकदम चाइना वाला, ये भी गड़बड़ सड़बड़ करेगा, लेकिन अभी नहीं है तो क्या करें। चलिए अभी खोल दिए हैं तो डाल ही लेते हैं, देखते हैं क्या रिस्पांस आ रहा है। नहीं चलेगा तो मंगाएंगे, फिर बाद में देखेंगे। अब चलिए आइए चेक करें इसको। ये भी लगा के हो गया। अब तो कुछ इसमें ऐसा है नहीं। अब देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। ऑन किया मैं, अब तो ये सरसराहट वगैरह सब हट गया, अब दिक्कत नहीं है। अब मैं 11 नंबर पर लगाया, इसको चेक करूं। हेलो हेलो, क्लियर हो गया। हेलो, ये भी क्लियर हो गया। 10 नंबर, हेलो, 9 नंबर, हेलो, 8 नंबर, हेलो, 7 नंबर, हेलो, हेलो, ये भी ओके। 6, हेलो, 5, हेलो, 4, हेलो, हेलो, अब देखा जाए तो सारा का सारा बजने लगा। अब तो कुछ दिक्कत इसमें नहीं है। अब क्या करना है, इसको फिट करना है और दे देना है। तो अब इसमें सब हो गया, नाप सब लगाएं, स्क्रू लगाएं, दे दें। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर अगली वीडियो में कुछ और लेकर के मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, राधे राधे।